हाँ तो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। दोस्तों, रेस्कोप डीएक्स के बारे में आज हम आपको बताएंगे। रेस्कोप डीएक्स जो सिरप है, ये खांसी के लिए बेहतरीन सिरप है। ये सिप्ला कंपनी बनाती है और इसको आप सुबह शाम 2 टाइम ले सकते हैं। इस सिरप को बच्चों को नहीं देना है। 5 से 10 साल तक की एज के जो बच्चे हैं उनको नहीं देना है। ये सिर्फ एडल्ट ले सकते हैं। इसका 5 ml आपको इसमें लेना है और ये 5 ml 2 टाइम्स ले सकते हैं, 1 टाइम ले सकते हैं। ये ड्राई कफ के लिए सबसे बेनिफिट है और इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। लेकिन रात को आप लेंगे तो थोड़ी सी नींद आ सकती है दोस्तों, तो इस चीज़ का ध्यान रखें। बाकी इसका यूज़ करने के बाद आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं आपको ये वीडियो कैसी लगी और इसका यूज़ कितना अच्छा है, कितना बुरा है। ठीक है।